स्टूडेंट गेमिंग चैनल में। आज हमें एक टास्क मिला है, इस डॉग को बचाना है। तो क्या ड्रॉ करें हमें कि ये डॉग बच जाए। ये तो मर गया, हमें अच्छा कुछ ड्रॉ करना होगा। चलिए फिर से हम ड्रॉ करते हैं और इसे बचाते हैं। हम ये ड्रॉ कर सकते हैं यहाँ। ये ड्रॉ मैंने कर दिया, हम अब लगता है बच जाएगा। अब बच गया है ये डॉग। चलिए लाइक कर दीजिए।